الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محترم حضرات و خواتین, پوری کوشش میری ہوگی کہ میں گفتگو مختصر انداز سے کروں. آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں گفتگو شروع کرنے سے پہلے کہ آپ لوگ سکون و اطمینان سے بیٹھیں. انشاءاللہ مختصر خطاب کے بعد پھر ہم نماز کی ادائیگی انشاءاللہ کریں گے, اور اس کے بعد تمام لوگوں کے لیے طعام کا انتظام ہے. میری گفتگو جو ہے وہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی پر ہے. پچھلی قسط جو پچھلا اجتماع ہوا تھا اس کے اندر میری گفتگو کہاں تک پہنچی تھی, کسی کو یاد ہے کہ میں نے گفتگو کہاں تک کی تھی؟ کیونکہ اچھا خاصا وقت ہو چکا ہے, مہینے گزر چکے ہیں, یہاں تک کہ مجھے خود بھی نہیں یاد ہے کہ میں نے گفتگو کہاں تک کی تھی. تو آپ لوگوں کو کیسے یاد ہوگا؟ بہرحال جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے ہماری گفتگو شاید یہاں تک ہوئی ہو کہ آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے جنت کے اندر داخل کیا, انہیں کہا سب چیز کھاؤ پیو اچھے سے سکون سے رہو, بس ایک درخت ہے اس کے قریب نہیں جانا. اب وہ درخت کون سا تھا قرآن میں اس کا تذکرہ نہیں کیا گیا ہے, بہت سارے لوگ اس پر گفتگو کیے ہیں, لیکن میں کہتا ہوں کہ وہ گفتگو بے مقصد ہے, بے معنی ہے. اگر وہ ہمارے کسی قابل وہ چیز ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس کا تذکرہ قرآن میں کر دیتے. اللہ نے اس کا تذکرہ نہیں کیا مطلب ہمارے فائدے کی چیز وہ نہیں ہے, بس کوئی ایک درخت تھا جس سے اللہ تعالیٰ نے روکا تھا کہ اس درخت کے قریب نہیں جانا. ابلیس جو کہ دشمن تھا اور جس کی سوچ یہ بن چکی تھی کہ میں اللہ کی نظروں میں گرا اس لیے ہوں, میں اللہ کے دربار سے ہکالا اس لیے گیا ہوں کیونکہ آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی ہے, ان کی وجہ سے میرے ساتھ سب کچھ ہوا ہے. تو وہ دشمن تیار بیٹھا ہوا تھا, خار کھائے بیٹھا ہوا تھا, دشمنی نبھانے کے لیے بیٹھا ہوا تھا, اور اللہ تعالیٰ نے جب داخل کیا تھا دونوں لوگوں کو, ہمارے دادا آدم علیہ السلام کو, اما حوا علیہ السلام کو, تبھی کہہ دیا تھا کہ دیکھو ابلیس سے شیطان سے خبردار رہنا, اس سے ہوشیار رہنا. لیکن انسان جو ہے نا شروع سے, ابھی یہ دونوں پہلے انسان ہیں لیکن شروع سے ہی انسان شیطان سے غافل ہو جاتا ہے, جیسے ہم لوگ غافل ہو جاتے ہیں. حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ شیطان سے بڑھ کر, شیطان سے بڑا ہمارا کوئی دشمن نہیں. ہم یہ جانتے ہیں, ہم یہ جانتے ہیں کہ فجر کی نماز میں ہم کو شیطان اٹھنے ہی نہیں دیتا. ہم یہ جانتے ہیں کہ شیطان ہمارے دماغ کے اندر گندے خیالات ڈالتا ہے. ہم یہ جانتے ہیں کہ شیطان دنیا کی محبت زیادہ سے زیادہ ہمارے دلوں کے اندر پیوست کرتا ہے تاکہ ہم دنیا کے بارے میں سوچیں, آخرت بھول جائیں. ہم یہ جانتے ہیں کہ شیطان غلط چیزوں کو بڑے خوبصورت انداز سے ہمارے سامنے لے کر آتا ہے اور اچھی چیزوں کے اندر مشکلات پیدا کرتا ہے. ہم یہ سب جانتے ہیں مگر کرتے وہی ہیں جو شیطان کرنے کے لیے کہتا ہے. چنانچہ ہوا ایسا کہ شیطان نے یہ بات ڈالی, فوسوس لہما الشیطان, شیطان نے وسوسہ اندازی کی, یہ بات ڈالی دلوں کے اندر. پہلے اما حوا علیہ الصلوۃ والسلام, کیونکہ عورت تھی نا, عورت بہت جلدی بہکاوے میں آ جاتی. ہاں یہ ویکنس پوائنٹ شروع سے ہی ہے عورت کے تعلق سے. پہلے وہی ڈالا بات کو کہ اللہ تعالیٰ نے جو روکا ہے آپ کو درخت کا پھل کھانے سے اور آپ لوگ رک گئے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اس لیے روکے ہیں کیونکہ کبھی بھی آپ کو جنت سے نکال دیے جا سکتے ہیں, آپ کبھی بھی اللہ نکال سکتے, لیکن اگر وہ درخت کا پھل کھا لیے تو اللہ تعالیٰ بھی کبھی بھی نہیں نکالیں گے. وہ پھل ہمیشگی والا پھل ہے, وہ کھا لو تو اللہ تعالیٰ بھی تم کو یہاں سے نہیں نکال سکتے, اس لیے کھا لو, جنت اچھی جگہ ہے, کھا لو. چنانچہ انہوں فورس کیے. ابھی ہمارے شیخ محترم ذکر کر رہے تھے نا کہ کیسی بیوی ہونا, بے شک بڑی اچھی بیوی تھی, دیندار بھی, ظاہر سی بات ہے اس وقت کوئی غلط چیزیں تو تھیں نہیں, اچھی تھیں. لیکن کہتے ہیں نا کہ انسان تمام چیزوں سے مل کر کے بنا ہے,
इंसान के अंदर अच्छाइयां बुराइयां तमाम चीजें, इंसान का जो लफ्ज है ना वो नसीह के अंशों से भूलने वाला, भूल जाए जो, उसी को तो इंसान कहते हैं। इंसान गलती करे तौबा करे वो इंसान है, और गलती करके अपनी गलती पर अड़ा रहे वो शैतान है। अब इन लोगों से गलती हो गई, अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम सबसे पहले बहकावे में आई और उसने भी कहा जी हाँ चलो खा लो ना खा लो, जब है यही बात है, यही बात है, फोर्स की खा लिए दोनों लोग, जन्नती कपड़े उतर गए, शैतान कामयाब हो गया, रब की नफरवानी करवा बैठा। अब जब कपड़े उतरे तो शर्म की वजह से जन्नत के अंदर भागने लगे। आदम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से आया कि आदम अलैहिस्सलाम 60 हाथ लंबे थे, उस वक्त इंसान 60 हाथ, इंशाल्लाह हम लोग जन्नत के अंदर भी इसी हाइट पर जाएंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला जन्नत में जाने से पहले जो इंसानों के अंदर बदलाव करेंगे, उन बदलाव में से एक बदलाव ये भी होगा कि हमको हमारी हाइट जो है चाहे वो छोटा था बड़ा था 60 हाथ लंबे कर दिए जाएंगे। 60 हाथ लंबे भाग रहे जन्नत के अंदर, बाला उलझ गए झाड़ से उलझ गए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आवाज आई, आदम मुझसे भाग रहे हो? कहा नहीं रब, तुझसे नहीं भाग रहा हूं, शर्म आ रही, शर्मिंदगी से भाग रहा हूं, गलती हो गई। अल्लाह ने कहा मैंने कहा नहीं था कि होशियार रहना। बहरहाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आदम अली सलातो सलाम अम्मा हव्वा अली सलातो सलाम को जन्नत से निकाला, जुमा का दिन जन्नत से निकाला, और क़यामत भी जुमा के दिन भी जुमा के दिन ही कायम हो। अल्लाह ने जब निकाला तो अल्लाह ने कहा कि देखो तुमको यहां से निकाल कर मैं दुनिया में भेज रहा हूं, तुम्हारी नस्लें होंगी, तुम्हारी जुर्रियत होगी, तुम्हारी औलाद होगी, और तुम्हारे पास मेरे समझाने वाले आएंगे, मैं भेजूंगा बाकायदा, मैं सालहीन को भेजूंगा, मैं अंबिया को भेजूंगा, मैं रसूलों को भेजूंगा, मैं अपनी बात तुम तक पहुंचाऊंगा, जो उन बातों को फॉलो करेगा फिर उसके वास्ते जन्नत है, दोबारा जन्नत में उसको जगह मिल जाएगी, लेकिन जो मेरी नाफरमानी करेगा उन बातों को नहीं मानेगा, जहन्नम मैंने उनके वास्ते तैयार कर रखी। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसा ही किया, भला रब हमारा वादा खिलाफी कैसे कर सकता है? रब वादा खिलाफ नहीं, अल्लाह ताला ने दुनिया के हर हर कोने में वो बात पहुंचाई है, ये अल्लाह के जिम्मे है। हां सुन लो एक बात आज कि हक बात पहुंचाने की जिम्मेदारी अल्लाह ने खुद ली है, अल्लाह ताला किसी ना किसी तरीके से हक बात लोगों तक पहुंचाएगा ही पहुंचाएगा, चाहे वो कहीं पत्थरों के बीच में पहाड़ों के बीच में कोई बंदा रहता हो, अल्लाह उस तक भी हक पहुंचाएगा, वो अल्लाह के जिम्मे, अल्लाह पहुंचाएगा। और अगर बाई चांस जैसे एक मिसाल दी जाती है, मिसाल बड़ी अच्छी है कि एक बंदा ऐसा रहा कि दुनिया के अंदर उसका दिमाग ही नहीं था, पागल था, क़यामत के दिन उसको बुलाया गया, क़यामत के दिन वो पागल नहीं होगा, अल्लाह ताला उसका हिसाब किताब लेना शुरू करेंगे, जैसे अल्लाह को सब पता, वो बंदा कहेगा अल्लाह मुझे क्या पता सही क्या गलत, मैं तो दिमाग वाला ही नहीं था, मैं तो पागल था, मुझे क्या करना क्या नहीं करना मुझे समझ ही नहीं थी, लोग क्या कह रहे हैं लोग क्या कर रहे हैं मुझे उससे क्या लेना देना, तो मेरा हिसाब किताब कैसे होगा? अल्लाह वहीं उसका हिसाब लेंगे। उलमा ने एक बात लिखी, उसका टेस्ट इस किस्म का लिया जाएगा, कुछ इस किस्म का कि कहा जाएगा कि भाग कर जाओ, वो जहन्नम के गले में कूद जाओ। अब अगर वो बोला नहीं नहीं आग है नहीं जाऊंगा मैं, तो फेल हो गया, अल्लाह की नफरमानी कर दिया ना, अल्लाह वही टेस्ट ले लेंगे। और अगर बोला जी अल्लाह ताला आप बोले खत्म, भागना शुरू किया, पास हो गया, वही टेस्ट ले लिया जाएगा कि हाँ अल्लाह की बात माना ही। बहरहाल आदम अली सलाम अम्मा हव्वा अली सलातो सलाम को जन्नत से निकाल दिया गया, हालांकि अल्लाह ने इनकी तौबा कबूल की, लेकिन तौबा कबूल करने के बावजूद भी इनको जन्नत से निकाला गया। अल्लाह की मर्जी अल्लाह की मंशा, अल्लाह ताला दुनिया को बसाना चाहता था, दुनिया के अंदर हम इंसानों को आबाद करना चाहता था, यह पूरा निज़ाम जो आज चल रहा है ये निज़ाम अल्लाह रब्बुल आलमीन कायम करना चाहता था, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम चीज़ें की और आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। अब यहां एक चीज बताना मुनासिब समझता हूं, आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कैसे कबूल हुई, क्योंकि कहीं ना कहीं एक बात आप लोगों तक जरूर पहुंचती है, और वो बात क्या पहुंचती है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के वसीले से आदम अली सलाम ने तौबा की थी। आदम अली सलाम ने कहा कि ए अल्लाह तेरे महबूब का वसीला लेता हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला मैं लेता हूँ तेरे दरबार में, इसलिए तू मुझे माफ़ कर दे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माफ़ कर दिया। अल्लाह ने पूछा कि ए आदम
तुम्हें मेरे महबूब के बारे में कैसे पता? वो तो सबसे आखिर में आएंगे, वो सबसे आखिरी नबी, सबसे आखिरी रसूल होंगे, तुम्हें कैसे पता? तो आदम अली सलाम ने कहा कि ऐ अल्लाह, मैंने अर्श पर लिखा देखा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी तेरे कलमे के साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी लिखा है। तो जब मैंने देखा कि अल्लाह ने अपने तस्करे के साथ किसी का तस्करा किया है, तो मैं समझ गया कि सबसे महबूब ही कोई शख्सियत होगी कि जिसका तस्करा अल्लाह ने अपने तस्करे के साथ किया है, इसलिए मैंने ये वसीला लिया है। ये रिवायत मौजू है, मनगढ़ंत है, बनावटी है ना, हमेशा याद रखो। बल्कि आदम अली सलाम ने जो दुआ की थी वो दुआ सूरतुल आराफ में वो दुआ की थी, और जो तौबा कबूल हो गई थी उसका तस्करा सूरह तौहा आयत नंबर 122 के अंदर है, और अल्लाह ताला ने सूरतुल आराफ वाली दुआ सिखाई थी उसका तस्करा सूरतुल बकरा की आयत नंबर 37 में है, कि अल्लाह ताला ने चंद कलिमात सिखाए आदम अली सलाम को कि ऐ आदम, इन कलिमात के जरिए से तुम तौबा करो तब मैं माफ करूंगा। तो आदम अली सलाम ने वो कलिमात सीखे, अम्मा हव्वा अली सलाम ने वो कलिमात सीखे, और फिर उसके बाद जब दुआ की, कौन सी दुआ? सूरतुल आराफ में है वो कलिमात, रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ऐ हमारे रब, हमने अपने आप पर जुल्म कर लिया है, हमने गलती कर ली, हमसे गुनाह हो गया, अगर तूने माफ़ नहीं किया, अगर तूने दरगुजर नहीं किया, अगर तेरी बख्शिश हमारे साथ नहीं हुई तो हम नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। अल्लाह ने कहा हमने माफ़ किया है ना। तो अगर वो रिवायत जो स्टोरी बयान की जाती है उस स्टोरी को रखो एक तरफ, कुरान की शायद को रखो, तो किसकी बात मानोगे? जाहिर सी बात है कुरान की बात, अगर उसको मान लिए तो फिर कुरान की बात झूठी हो जाएगी, है ना। ये बात हमेशा याद रखो। हाँ, अल्लाह के अर्श पर एक जुमला जरूर लिखा हुआ है, एक जुमला जरूर लिखा हुआ है, और अल्लाह के अर्श पर जो जुमला लिखा हुआ है वो बड़े खुश करने वाली बात है। मैं जब भी सोचता हूँ ना बड़ा खुश हो जाता हूँ, बहुत खुश हो जाता हूँ जुमला सोच करके, कि वहां जो लिखा हुआ है कि अल्लाह की रहमत अल्लाह के गुस्से पर गालिब है। बात समझते हैं इसका सेंटेंस का मतलब क्या है? अल्लाह की रहमत, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की बख्शिश, अल्लाह की मुआफी, मैं आसान कर रहा हूं जुमले को, अल्लाह के गुस्से पर गालिब है, यानी अल्लाह की रहमत ज्यादा है, अल्लाह के गुस्से पर हावी है कौन सी चीज? अल्लाह की रहमत। और हमारे लिए ये चीज बड़े फायदेमंद है ना, हमारे लिए ये चीज बड़े फायदेमंद है, हम गुनहगारों के लिए ये चीज बहुत फायदेमंद है, खुश करने वाली है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत ज्यादा है, उसका गुस्सा कम है। बहरहाल आदम अली सलातो सलाम, अम्मा हव्वा अली सलातो सलाम जो है उतारे गए। कहाँ उतारे गए? साथ में इबलीस भी उतारा गया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के इम्तिहान लेना था ना दुनिया के अंदर, तो जाहिर सी बात है जिसके जरिए से कदम कदम पर आजमाइश खड़ी हो जाए, वो इबलीस को भी अल्लाह ने उतारा। इबलीस ने टाइम मांग लिया था कि मुझे क़यामत के दिन तक मोहलत दे अल्लाह ताला, अल्लाह ने मोहलत कबूल कर ली कि ठीक है। और उस वक्त इबलीस ने भी कहा, बात मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, इबलीस ने भी कहा था कि अल्लाह तूने मोहलत दे दी है, अब मैं गुमराह करूंगा, अब मैं भटकाऊंगा आदम की औलाद को, मैं उनके आगे से आऊँगा, पीछे से आऊँगा, दाएँ से आऊँगा, बाएँ से आऊँगा, हर चीज़ को मुजैन करके, खूबसूरत करके उनके सामने पेश करूँगा, गलत गलत चीज़ों को इतना अच्छे से पेश करूँगा कि वो परेशान हो जाएंगे। और आज वाकई में आप देखो ना, सोशल मीडिया खोलो, लोग फाइनेंस के बारे में बताते हैं कि ये अगर आप लेना चाहते हो जिंदगी में तरक्की कर सकते हो फला बैंक से ले सकते हो, ये गाड़ी आप ले लो बस खाली इतना जमा करना है, इतना परसेंटेज खाली सूद होगा आप ले सकते हो, ऐसा लगता मालूम कि उठा उठा कर दे रहे हैं, बांट रहे हैं, खिलौने जैसे बांट रहे हैं सारी चीजें, ऐसा लगता है दिल बोलता है कि उठा करके ले ले चार पांच। कितने अच्छे अंदाज से गलत गलत चीजें इतने खूबसूरत अंदाज से पेश की जाती है पैकिंग करके ना, कि आदमी खाली पैकिंग देख करके खुश हो जाता है। वो सब शैतान की चाल है, शैतान ने पहले ही कहा था उसी वक्त कि मैं इतना जबरदस्त तरीके से भटकाऊंगा, पूरी कोशिश करूंगा, और अल्लाह ने भी कहा था, कुरान में बाकायदा मौजूद, अल्लाह ने भी कहा था कि ठीक है जो तेरी बात मानेगा, मेरे अच्छे बंदे तो तेरी बात नहीं मानेंगे, लेकिन जो तेरी बात मानेगा मैं भी उन्हें जहन्नम में भर दूंगा, मैंने भी उनके वास्ते जहन्नम तैयार कर रखी, जा मैं मोहलत देता हूं तुझे। आदम अली सलातो सलाम को कहां उतारा गया? कोई हदीस तो नहीं है, हाँ सीरत के अंदर बातें लिखी हुई हैं, तारीख में बातें लिखी हुई हैं, कसस के अंदर जो बात आती है कि आदम अली सलातुस्सलाम को जो पहले वाला हमारा मुल्क था हिंदुस्तान, है ना, मुत्तहदा हिंदुस्तान, यानी पूरा मिला हुआ श्रीलंका वगैरह जिसमें सब आते थे, तो श्रीलंका के अंदर उनको उतारा गया, यानी उस जगह पर उतारा गया। एक बड़ा कदमों का निशान आज भी वहाँ मौजूद है,
गैर जो है उसका कुछ और मतलब निकालते हैं, लेकिन बहुत सारे उलमा ने लिखा कि नहीं, वो आदम अली सलाम के हो सकते हैं, चांसेस हैं, क्योंकि उस पैर को देख करके, फीट को देख करके लगता है कि उस पैर वाला बंदा 60 हाथ कितना लंबा रहा होगा। तो आदम अली सलाम को यहां, हम्मा हव्वा अली सलाम को जद्दा में, है ना, जद्दा आदमी बोलते हैं, जद्दा जद्दा, जद्दतुन माने होता है अरबी के अंदर दादी, और हम्मा हव्वा अली सलाम हम लोग क्या कहते हैं भाई, उनको दादा तो इनको दादी, है ना, तो जद्दतुन नाम पड़ा हुआ है। अच्छा, और इबलीस को कहां उतारा गया, इबलीस को इराक में उतारा गया, कूफा बसरा, जहां है कूफा बसरा, जहां हुसैन रजी अल्लाह ताला अनहु को शहीद किया गया, इराक की सरजमीन, जहां से दज्जाल निकलेगा, जहां के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फितनों की सरजमीन, हाँ, इबलीस वहीं उतारा गया था, इबलीस वहीं उतारा गया था। अम्मा हव्वा अली सलाम और दादा आदम अली सलाम की मुलाकात मैदान अरफात में हुई थी, मैदान अरफात, मैदान अरफात तो समझते हैं, एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं, मैदान अरफात में। अच्छा, अब यहां मैं जिक्र करता चलूं, अब दोनों लोग जमीन पर रहने लगे, दोनों लोग जमीन पर रहने लगे, शैतान मौका ढूंढता रहा, अभी नए नए जो है उसके बहकावे में आए थे, तो बड़े होशियार थे दादा आदम अली सलाम भी, अम्मा हव्वा अली सलाम भी, इबलीस से कि इन्हों कभी भी भड़का सकता है। दोनों जब जमीन पर आए तो काफी दुश्वारियां हुई। मैं यहां ये समझाना चाह रहा हूं कि इंसान जो है ना, अल्लाह ताला ने शुरू से ही उसको बताया कि भाई तुमको अच्छे से रहना है तो मेहनत करनी है, कोशिश करनी है। दादा आदम अली सलाम, अम्मा हव्वा अली सलाम जन्नत में रहते थे दोनों लोग, आसानी से हर चीज मिलती थी, लेकिन यहां हर चीज के लिए कोशिश करनी है। जन्नत में रह करके जो लोग आए हों, आप सोचिए वो लोग कैसे रहे होंगे, और यहां दुनिया के अंदर कदम कदम पर मुसीबतें हैं, परेशानियां हैं, आजमाइशें हैं। इल्म तो इनके पास था, मगर खाली इल्म से थोड़ी होता, वो चीज भी तो होनी चाहिए। हालांकि आते आते आदम अली सलाम जन्नत से कुछ फल ले आए थे खाने के लिए, है ना, कुछ फल ले आए थे, और जिब्रील अली सलाम भी आए थे, अल्लाह ताला ने भेजा था साथ में कि जाकर के इनके जरा हेल्प करते रहो, दुनिया के अंदर कैसे रहना है। तो जिब्रील अली सलाम जो है 7 दाने गेहूं के लेकर के आए थे, आदम अली सलाम को दिए। हालांकि अल्लाह ताला अगर चाहते तो कहते कुन हो जा, सब कुछ हो जाता था, मगर अल्लाह ने कहा आदम अली सलाम से, नहीं नहीं मैं कुछ भी नहीं करूंगा, सब कुछ करो आप ही, तुम ही करो सब। आदम अली सलाम ने जो है वो जमीन को जिस तरह जोतते हैं ना, जोता, दाने लगाए उसके अंदर, उसमें बालियां होंगी, गेहूं हुआ, काटा, साफ किया, और उसके बाद जो पत्थरों पर उसको पीसा गया, फिर रोटी बनाए, फिर खाए, ये तमाम चीजें उनको करना पड़ा। जब जन्नत से आए थे तो पत्ते लपेट कर आए थे, बड़े बड़े पत्ते, जन्नत के दरख्तों के पत्ते, मजबूत पत्ते, मगर दुनिया के अंदर आकर के जब धूप की तमाजत हुई, धूप की सख्ती हुई, रोने लगे, चिल्लाने लगे कि बर्दाश्त नहीं हो रहा यहां की धूप, जिब्रील अली सलातो सलाम फिर लेकर के आए रूई, लेकर के आए पहले वो झाड़, लेकर के आए सब बनता, पूरा प्रोसेस हुआ, फिर जो है आदम अली सलातो सलाम ने सब कुछ सीखा जिब्रील अली सलातो सलाम से, और अपने वास्ते एक जुब्बा बनाया, फर्स्ट लिबास, जुब्बा, लंबा लिबास बनाया। अम्मा हव्वा अली सलातो सलाम के लिए जो है कमीज और ओढ़नी बनाई। दुनिया के अंदर इस तरीके से रहने लगे, जिंदगी गुजारने लगे। सिस्टम ऐसा था कि अल्लाह ताला को दुनिया आबाद करना था, दुनिया बसाना था, तो एक हमल से एक लड़का लड़की होते, फिर हमल से एक लड़का लड़की होते, जल्दी जल्दी हमल ठहरता, बच्चों की पैदाइश भी जल्दी होती। अल्लाह को ऐसा बसाना था दुनिया ना, अल्लाह हर चीज कर सकता है। वो अल्लाह जिसने आदम अली सलाम को बगैर माँ बाप के पैदा कर दिया, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसने हजरत ईसा अली सलाम को बगैर बाप के पैदा कर दिया, अल्लाह ताला ऐसा क्यों नहीं कर सकता। अल्लाह ताला ने ऐसा ही किया। तो जो एक हमल से लड़का लड़की पैदा होते थे ना, ये आपस में भाई बहन होते थे, लेकिन दूसरे हमल से जो लड़का लड़की पैदा होते थे, उनकी शादी इससे हो सकती थी, इन पहले वालों से, और इनकी शादी उनसे हो सकती थी, है ना, इनसे हो सकती थी। अब हुआ ये, है ना, थोड़ा सा वक्त है मैं बताता चलूं, हुआ ये कि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ने आदम अली सलाम के दो बेटों का वाकया बयान किया, हाबील और काबिल का, हाबील और काबिल का वाकया बयान किया। ये वाकया जरा समझने के लायक। हुआ क्या कि हाबील एक बंदा, आदम अली सलाम का बेटा हाबील, अच्छा था, नेक था, इसके साथ जो लड़की पैदा हुई थी इस हमल से, वो ज्यादा खूबसूरत नहीं थी। हाबील की जो बहन थी वो ज्यादा खूबसूरत नहीं थी,
और काबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई थी, काबिल की बहन, वो ज्यादा खूबसूरत थी। रूल्स के हिसाब से, जो आदम अलैहि सलाम की शरीयत में जायज था, रूल्स के हिसाब से ऐसा था कि हाबील की शादी काबिल की बहन से और काबिल की शादी हाबील की बहन से होनी थी। लेकिन आप देखिए, जैसा कि शेख मोहतरम ने तकरीर के अंदर कहा कि खूबसूरती की तरफ आदमी भागता है, तो ये आज की बात नहीं है, ये उस वक्त की बात है। शुरू से ही काबिल ने कहा कि मैं उससे शादी नहीं करूंगा, मैं अपने साथ जो बच्ची पैदा हुई इनसे शादी करूंगा। हाबील ने कहा कि भाई तू गलत कर रहा है, ये जायज ही नहीं है, ये जायज का नहीं, नहीं मैं वो पसंद नहीं है मुझे, मुझे खूबसूरत चाहिए, तो ये मेरे साथ जो पैदा हुई है ये खूबसूरत, मैं इनसे शादी करूंगा। हाबील ने कहा कि नहीं नहीं वो तो तेरी बहन के रूल्स में आती है, तू मेरी बहन से शादी कर सकता, मैं तेरी बहन से शादी कर सकता हूँ। दोनों लोग आदम अली सलाम के पास गए, लड़ने लगे। आदम अली सलाम ने कहा कि ठीक है, एक काम करो, अल्लाह ताला के रास्ते में कुर्बानी दो। नहीं समझ रहे दोनों लोग बातें, अल्लाह ताला के रास्ते में कुर्बानी दो, जिसकी कुर्बानी पेश हो गई, अल्लाह ने कबूल कर ली, उसकी बात मान ली जाएगी, वो समझ लो हक पर। अब आज की तरह नहीं, ताकि कुर्बानी आप करो, पता नहीं वो कबूल हुई है कि नहीं कबूल हुई। पहले कुर्बानी लोग जब देते थे तो पता चल जाता था कि हाँ कबूल हुई है कि नहीं कबूल हुई, क्योंकि आसमान से आग आती थी, जिसकी कुर्बानी कबूल उसको जला देती थी, मतलब अल्लाह ने एक्सेप्ट कर लिया, और जिसको आग नहीं जलाती, समझ लो नॉट, उसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई है। हाबील चूंकि उसका जो कारोबार था, वो जो करता था काम, हाबील जो बंदा था आदम अलैहिस्सलाम का बेटा, वो बकरियां पालता था, जानवर पालता था, तो उसने बेहतरीन दुम्बे की कुर्बानी दी, बेहतरीन दुम्बे की कुर्बानी दी अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में, और आसमान से आग आई, उसकी कुर्बानी को कबूल किया हाबील की कुर्बानी। जबकि काबिल जो था वो खेती बाड़ी करता था, तो उसने रद्दी किस्म का अनाज अल्लाह के रास्ते में कुर्बान किया, जो कि अल्लाह ने कबूल नहीं किया। तो फैसला हो गया कि हाबील सही और काबिल गलत। अब काबिल को ये बात अच्छी नहीं लगी कि मैं हार गया, मेरी बात नहीं मानेगी, है ना, मेरी बात नहीं मानेगी। देखो बेहतरीन इंसान वो है कि जब उसको हक मालूम हो जाए, समेना व आताना, रब से तौबा करे, रब से माफी मांगे, ऐ अल्लाह गलती हुई मुझे माफ फरमा दे, ये इंसान कहलाता है। इसको कहते हैं इंसान का रास्ता, इंसान का रास्ता जो आदम अली सलाम ने भी अपनाया, कि आदम अली सलाम में गलती हुई, महसूस हुआ कि गलती हो गई, फौरन अल्लाह से माफी मांगी, अल्लाह ने तौबा कबूल की। लेकिन जो गलती कर ले और गलती का पता भी चल जाए कि मैं गलती पर हूं, फिर भी डटा रहे, नहीं नहीं मैं मानूंगा ही नहीं, नहीं नहीं मैं एक्सेप्ट ही नहीं करूंगा, नहीं नहीं मैं ही सच, वो शैतान का रास्ता है, जैसा कि इब्लीस ने किया। शैतान को मालूम हो गया कि वो गलती पर है, मगर फिर भी मैं नहीं मानूंगा, मैं मान ही नहीं सकता मैं गलत हूं, और वो डटा रहा, और आज तक डटा हुआ है, आज तक डटा हुआ है इब्लीस उसी रास्ते पर। हम में से कितने सारे लोग हैं उसी रास्ते पर चल रहे हैं कि गलती मालूम होने के बावजूद भी नहीं नहीं एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे, मानते नहीं। बहरहाल काबिल ने कहा हाबील से कि मैं तुमको मार डालूंगा, कतल कर दूंगा। अब देखिए दुनिया के अंदर सब कुछ फर्स्ट टाइम हो रहा है, खेती बाड़ी फर्स्ट टाइम, लिबास बनाना फर्स्ट टाइम, सब कुछ फर्स्ट टाइम हो रहा है, यहां मर्डर भी फर्स्ट टाइम। काबिल ने कहा भाई से कि भाई तुझे मार दूंगा मैं, तो हाबील ने कहा कि ठीक है तू मारना अगर चाहता है तो मुझे मार दे, लेकिन मैं बदले में तुझे नहीं मारूंगा। तफसीर के अंदर अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला नो कहते हैं कि हाबील हालांकि ताकतवर ज्यादा था, काबिल से ज्यादा ताकतवर हाबील था, वो चाहता तो काबिल को यूं मार सकता था, लेकिन वो नेक था, सवाले था, उसने कहा कि ये मारना चाहता है, अगर मैं इसको मार दूंगा तो मैं गुनहगार हो जाऊंगा, मैं रब की नजरों में मुजरिम नहीं बन सकता। और हदीस के अंदर पैगंबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस बात को बड़े वाज़े अंदाज से समझाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या समझाया, सही बुखारी किताबुल ईमान की हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब दो लोग आपस में लड़ते हैं, दोनों एक दूसरे को मारना चाहते हैं, तो कातिल मक्तूल दोनों जहन्नमी। लोगों ने सवाल किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कातिल जहन्नमी है, बात समझ में आती है, उसने कत्ल किया, उसने मारा सामने वाले को, लेकिन जो बेचारा मर गया जिसका कत्ल, वो जहन्नमी क्यों जाएगा, उसको तो मारा गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्यों, वो भी तो यही करना चाह रहा था, वो भी तो यही करना चाह रहा था ना, बस ये है कि कमजोर पड़ गया, ये हावी हो गया, वरना करना तो वो भी यही चाह रहा था। तो कातिल मक्तूल दोनों जहन्नमी, इस बात को हाबील ने उस दौर में फॉलो किया। हाबील ने कहा भाई तू मुझे मारना चाह रहा है मार दे, लेकिन मैं जो है तुझ पर हाथ नहीं उठाऊंगा। काबिल कहा कि मैं मारूंगा, मैं मारूंगा, अच्छा लेकिन अब मारूंगा तो कैसे, क्योंकि पहला मर्डर था ना, वो आज तो हमारे बच्चे भी जानते होंगे कैसे मारा जाता है, सीरियल देख देख करके, है ना, कैसे चाकू मारा जाता है, क्या किया जाता है, फिल्मों ने सब कुछ समाज बिगाड़ दिया है। उस वक्त फर्स्ट टाइम था, उस काबिल को पता नहीं, उसने इरादा किया मारूंगा, लेकिन कैसे वो पता ही नहीं उसको। अब शैतान आया यहां पर,
जैसे रास्ता मिलता है ना शैतान को, फौरन आ जाता। शैतान आया, शैतान ने कहा मारना चाहता तू? हाँ हाँ बिल्कुल मारना चाहता हूँ उसको, इसको खत्म करना चाहता हूँ। तो शैतान ने कहा अच्छा ये देख लेटा हुआ है, पत्थर उठाकर लेकर आ, सर पर पटक दे। कहा अच्छा इसे मर जाएगा ये? हाँ मर जाएगा ये। इब्लीस ने आइडिया दिया, काबिल गया लाया मार दिया, खत्म हो गया। अब काबिल जो है इस लाश का करना क्या है? दुनिया का पहला मर्डर, दुनिया का पहला कतल, अपनी बॉडी पर लाश को रखकर घूम रहा है, इसका करूं क्या? आज तो हम सबको जानते हैं ना कि क्या करना है, किसी के मरने के बाद क्या करना है, सबको पता। लेकिन वो फर्स्ट टाइम था, उसको पता ही नहीं है कि करना क्या है। ये पहला कतल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हदीस के अंदर, दुनिया के अंदर आज भी जितने लोग कतल होते हैं ये वाला गुनाह होता है वो काबिल के ऊपर जरूर जाता है, क्योंकि उसने सबसे पहले इस गलत काम को इजाद किया। इस हदीस से एक रूल्स इस्लाम का और भी पता चला कि किसी गुनाह की शुरुआत अगर किसी बंदे ने की है तो जब वो गुनाह शुरू हो गया तो अब जितने लोग करेंगे उस गुनाह को वो पहले करने वाले बंदे के ऊपर जरूर जाएगा, क्योंकि उसने इस गुनाह की शुरुआत की है। एक बंदा टिकटॉक पर वीडियो डाला, एक डांस करके, एक गाना गा करके, एक फहाशी करके ट्रेंड चल गया, अब वो चल रहा है। अब जितने लोग डाल रहे हैं ना उनको गुनाह तो है ही है, लेकिन ये पहले करने वाले को, वो तमाम लोगों के भी गुनाह इसके ऊपर आ रहे हैं, प्लस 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 होता जा रहा है इसके ऊपर, है ना। मैसेजेस भी अगर गलत आप फॉरवर्ड कर दे रहे हो जानबूझ करके, आपने कोई मैसेज टाइप किया और गलत बात है वो, और आपने एक जगह भेजा, दूसरी जगह भेजा, तीसरी जगह, चौथी जगह, पहुंची पांचवी जगह, तो जिसने वो गलत बात की फर्स्ट शुरुआत की है उसको सबसे ज्यादा गुनाह है, ये हमेशा याद रखो। तो अब जो है कुरान में जिस तरह जिक्र किया गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया है, मैं मुख्तसर करके बात खत्म कर दूंगा। सूरतुल मायदा में अभी तफसील तमाम बातें, सूरतुल मायदा की आयत नंबर 27 से लेकर 31 तक पढ़िए आप, सारी बातें ये मिलेंगी जो मैं बयान कर रहा हूँ। अल्लाह ताला ने दो कौओं को भेजा, अल्लाह ताला ने कौओं को भेजा। अब काबिल देख रहा है दो कौए आए, बॉडी लिया है भाई की, करना क्या है? वो कौओं को देखा, दोनों कौए लड़े आपस में, एक कौए ने दूसरे कौए को मार दिया, और उसके बाद उस जो कातिल कौआ था उसने क्या किया, चोंच से मिट्टी हटाई और इसको जो मर चुका कौआ है उसको डाला, उसके ऊपर से मिट्टी पत्थर डाल दिया। तो काबिल ने कहा इतना बेवकूफ हूं मैं, ये तो कौओं के पास भी पता है कि क्या करना, और मैं इंसान अगर मुझे पता ही नहीं कि क्या करना चाहिए, इसने भी वैसे किया, गड़ा खोदा और डाल दिया, है ना। अब यहां पर देखिए इबलीस, अब इबलीस का काम क्या है? लगाना, है ना। हालांकि ये काम बहुत सारे इंसान भी करते हैं, लेकिन फेवरेट इबलीस का है लगाना बछाना, है ना, और माहौल खराब करना। भागता भागता गया अम्मा हव्वा अलैहि सलाम के पास, कहा कि तुम्हारे एक बेटे ने दूसरे बेटे को मार दिया है, तुम्हारा एक बेटा दूसरे बेटे को मार दिया, तुम्हारा एक बच्चा मर गया। अब मरना अभी ये भी नहीं पता था इनको, मरना बोले तो क्या, मर जाना। तो कहा कि मतलब क्या, क्या कह रहे हो तुम? तो कहा मतलब कि वो अब खा नहीं सकता, पी नहीं सकता, चल नहीं सकता, उठ नहीं सकता, बैठ नहीं सकता, वो तमाम चीजें थी सब खत्म। कहा अच्छा इसको तो मौत कहते हैं? तो कहा हाँ, बोले तो मौत, मतलब मौत वाकई हो गई उसको, वो खत्म हो गया। अब अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम रोना शुरू कर दी। औरतों के पास औरतें हमारी माँ और बहनें हैं, इस बात को बुरा ना माने, ये चीज औरतों के अंदर ज्यादा होती है कि औरतें किसी मुसीबत आते ही ना मर्द क्या होता है वो सोचता है कि मैं करूं क्या, है ना, और औरतें क्या रोना शुरू कर देती। हालांकि अच्छी चीज नहीं, कोई भी प्रॉब्लम आए उसको फेस करना चाहिए ना, उसका हल ढूंढना चाहिए, ये एक अच्छी चीज है। अगर शोहर के ऊपर कोई मुसीबत आ जाए, घर पर कोई मुसीबत आ जाए, तो बीवी को ताकत बनना चाहिए, है ना, और सहारा बने अपने शोहर का कि जो है नो टेंशन, कोई बात नहीं है, अल्लाह ताला ने दिया है आजमाइश, अल्लाह निकालेगा, कोई बात नहीं, हम दोनों मिल करके फेस कर लेंगे, कुछ तो हो जाएगा, बन जाएगा, है ना। लेकिन यहां जो है औरत के अंदर बुनियादी तौर पर, फितरती तौर पर एक चीज डाल दी गई कि औरत जो है रोना शुरू कर देती। अब अम्मा हव्वा अलैहि सलाम रोना शुरू कर दी, आदम अलैहि सलाम आए हालांकि, पूछा कि क्या बात है, क्यों रो रही हो? अब खाली रो रही, बोल नहीं रही। फिर पूछे कि हुआ क्या है? फिर रो रही है खाली। दो तीन मरतबा पूछा, नहीं बोली। आदम अली सलातो सलाम ने कहा तुम और तुम्हारी बेटियां रोती ही रहेंगी, तुम और तुम्हारी बेटियां रोती ही रहेंगी। यह सेंटेंस के मतलब समझो, आदम अली सलाम ने जो उस वक्त कहा था, तुम और तुम्हारी बेटियां रोती ही रहेंगी और मेरे बेटे इससे बरी,
तो मर्दों के अंदर ज्यादातर अक्सरियत ये चीज पाई जाती है कि मर्द बात बात पर रोता नहीं है, जबकि औरत जो होती है वो बात बात पर रोती है। बहरहाल बात खत्म किया जाए, चला जाए अभी, चले जजाकल्लाह खैर। बहरहाल अब हुआ क्या कि आदम अली सलाम को पता चल गया कि बच्चे को जो है मार दिया गया है। बहरहाल सबर किया, अब घर के आ सकते हैं, जो मसला हो गया वो हो गया। उसके बाद हुआ ये कि दुनिया तेजी से गुजरती रही, आदम अली सलातो सलाम के साल पूरे हो गए। आदम अली सलाम को कितनी एज दी गई थी कोई बता सकता है? हालांकि पिछली किस्त में मैंने कहा था आदम अली सलाम की उम्र जो दी गई थी कितनी दी गई थी, 1000 साल। कितना? 1000 साल। अच्छा, जिसमें से 960 जो है वो मुकम्मल हो गए, 960 मौत का फरिश्ता आ गया, रूह निकालने के लिए मौत का फरिश्ता आ गया। जबकि देखा जाए तो अभी 1000 में 40 बाकी हैं, फिर वो 40 कहां गए? नहीं याद है, बातें आप लोग भूल जाते, वो 40 कहां गए? हाँ, माशाल्लाह, अल्लाह ताला के चेहरे को रोशन रखे हमेशा। दाऊद अली सलाम को दे दिए थे आदम अली सलाम ने। जब मैंने पिछली किस्त में बताया था कि जब आदम अली सलाम की पुश्त से तमाम औलादें निकाली गई, तमाम इंसान निकाले गए, आदम अली सलाम ने बाकायदा देखा ये मेरी औलाद है, अल्लाह ताला ने बताया कि आपकी औलाद है जो दुनिया में आएगी, तो उस वक्त जो है एक रोशन चेहरे वाले बंदे को देखा, कौन है? कहा ये नबी होंगे, आपकी औलाद में आएंगे, दाऊद अली सलाम नाम है। तो कहा अच्छा, बहुत अच्छे दिख रहे हैं, मेरी एज में से जो है 40 साल इनको दे दो। वही आलम अरवाह में अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट की और अल्लाह ने दे भी दिया, अल्लाह ने दे दिया, है ना। अब कोई इस वाकये को लेकर के या इस हदीस को सुनकर के ऐसा ना करे कि अच्छा मौलवी साहब किसी को अपनी एज भी दे सकते हैं, दादी अम्मा बोलते हैं हाय मेरा बच्चा मेरी उम्र भी लग जाए तो क्या ऐसा हो जाता है? नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है, है ना, ऐसा नहीं होता। वो आलम अरवाह की बात है ना, रूहों की दुनिया की बात मैं कर रहा हूँ। जहाँ आदम अली सलाम के साथ ऐसा वाकया हुआ उसका तस्करा कुरान में भी और हदीस के अंदर भी है ना, वो अलग बात। तो यहां 960 जैसे हुए, मौत का फरिश्ता आ गया, आदम अली सलातो सलाम फल खाना चाहे। आखिरी आखिरी उम्र में जो है ना आदमी की ख्वाहिशात भी अजीब अजीब हो जाती है। आदम अली सलाम बोले कि मैं जन्नत का फल खाना चाहता हूं, जन्नत का फल। बेटे जो थे वो भागे, बेटे जो थे वो दौड़े भागे कि भाई जन्नत का फल मिल जाए किसी तरीके से। जिब्रील अली सलातो सलाम मिल गए, क्योंकि वही हेल्प करते थे हर चीज में। कहा कि चलो अब बाबा का टाइम आ गया, अब फल खाने का टाइम नहीं है। कौन है ये? दादा आदम अली सलाम। अल्लाह ने हाथों से अपने बनाया, उम्र भी बताई, वक्त भी बताया, सब कुछ। इतने चहेते, इतने प्यारे इंसानों के बाप दादा आदम अली सलाम, मगर अब फल खाना चाह रहे हैं। अल्लाह ने कहा कि फरिश्ते के, अब फरिश्ते अपने मर्जी से बोलते नहीं। जिब्रील अलैहि सलाम ने कहा टाइम अब, टाइम खत्म। हम लोग भी ना अपनी जिंदगी के अंदर बड़े प्लान किए हुए होते हैं, ये करेंगे अभी, वो करेंगे, बच्चों को ये बनाएंगे, अभी ऐसा करना, अभी वैसा करना, अभी ये घर बनाना है, वहां जमीन लेनी है, ये करना है। अचानक एक दिन आता है, टाइम खत्म, सब कुछ खत्म हो जाता, बस मौत का फरिश्ता आ जाता। कुरान में अल्लाह ने कहा अलहाकुमुत तकाथुर हत्ता ज़ुर्तुमुल मकाबिर। आदमी सोचता रहता है ये चाहिए वो चाहिए, हत्ता ज़ुर्तुमुल मकाबिर, कब्र पहुंच जाता है, टाइम खत्म हो जाता। उस दिन के बारे में सोचो, इतने महबूब शख्सियत, टाइम खत्म। हम और आप कौन है? मौत का जो टाइम एक दिन अचानक खत्म हो जाएगा, सारा प्लान आपका एक तरफ, तमाम एक्टिविटीज एक तरफ, तमाम वैल्यूज आपके एक तरफ, टाइम आ गया खत्म हो जाता। फिर ये बॉडी किसी काम के लिए रह जाती। आपको जो जान से ज्यादा चाहने वाले लोग थे वो लोग भी आपकी बॉडी के बारे में कहेंगे भाई जल्दी लेकर चलो, जल्दी गुसल करो, जल्दी कफन दो, जल्दी दफन दो। कोई है दुनिया के अंदर जो ऐसा कहता हो कि नहीं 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 हम बड़ी मोहब्बत करते हैं, इनको अपने से जुदा नहीं करेंगे? नहीं, सब दफना देंगे। अभी सोशल मीडिया पर एक तस्वीर बहुत ज्यादा वायरल हो रही थी कि एक आंगन के अंदर एक बॉडी रखी हुई है जनाजे के साथ, यानी डोले के साथ, बारिश हो रही है, लोग उसको कवर चढ़ा दिए और सब हट गए इधर उधर घरों में। बारिश के वक्त कोई आपके करीब ठहरने के लिए तैयार नहीं है। ये रूह निकल गई ना, ये जान जिस्म से चली गई, फिर इसकी कोई वैल्यू नहीं रहती, खत्म हो जाता सब।
जिनके वास्ते आप करोड़ों को अरबों बनाए थे, लाखों को करोड़ों में तब्दील किए थे, जिनके वास्ते आप नमाजें छोड़ देते थे, जिनके वास्ते आपने हलाल हराम की तमीज खो दी, जिनके वास्ते आपने अपने आखिरत को बर्बाद कर दिया, जिनके वास्ते आपने अपनी कब्र की जिंदगी को बर्बाद कर दिया, कुछ परवाह नहीं की आपने, वो लोग भी आपके साथ ऐसा ही करेंगे, क्योंकि यही दस्तूर है, यही नियम, कोई किसी के साथ नहीं जाता। आदम अलैहिस्सलाम दुनिया से जो है चले गए, फरिश्ते बाकायदा इनको गुस्ल दिए, क्योंकि उम्रें लंबी होती थी ना, लंबी लंबी उम्र, फरिश्तों ने इन्हें गुस्ल दिया, कफनाया, दफनाया, नमाज़े जनाजा, तमाम चीज़ें, और फिर उसके बाद कहा कि यही तरीका है जो है मुर्दों के दफन करने का, औलाद को बताया कि ये तरीका है मुर्दों को दफन करने का, इसी तरीके से दफन किया जाएगा। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं बता दूँ कि आदम अलैहिस्सलाम की कब्र कहाँ है, इसके बारे में मेरी जो तहकीक है, मैंने जो पढ़ा, मैंने जो सर्च किया, तो कुरान हदीस के अंदर तो कोई जवाब नहीं है। हाँ, बास किताबों के अंदर बात लिखी हुई है, मुख्तलिफ उलमा ने, पुराने बुजुर्गों ने, उलमा ने, बुजुर्ग में इसलिए कह रहा हूँ, पुराने उलमा यानी जिन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, आइम्मा अपने अपने दौर के, उनकी बातों का निचोड़ यह है कि बास ने कहा कि जहाँ उतारे गए थे, जिस एरिया में रहते थे, उसके आसपास कोई पहाड़ था, वहाँ दफन किए गए। बास लोगों ने कहा कि नहीं नहीं मक्का में जबले अबी कबीस है, वहाँ दफन किए गए। बाज़ लोगों ने कहा, और ख़ास तौर से इब्ने जरीर रहमतुल्लाह अलैह ने, जिनकी बात मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है, ज़्यादा समझ में आती है, हालांकि इसकी भी कोई दलील नहीं है, लेकिन इब्ने जरीर रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात लिखी है कि नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब तूफ़ान आया था, तूफ़ान नूह, तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कश्ती में अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम, जो कि दादा आदम अलैहिस्सलाम के कुछ दिनों के बाद इंतकाल कर गई थी, उनकी जो है बॉडी और आदम अलैहिस्सलाम की बॉडी, इन दोनों को अपनी कश्ती में रख लिया था, और उसके बाद जब तूफ़ान नूह ख़त्म हो गया था, तो इनकी बॉडीज़ को, इनके जिस्मों को बैतुल मुकद्दस में ले जा करके दफन कर दिया था, बैतुल मुकद्दस में ले जा करके दफन कर दिया था। वल्लाहु आलम, ये बात कहने के बाद मैं क्या कहूँगा, वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतरीन तौर पर जानने वाला है, क्योंकि इसकी दलील ना कुरान में है और ना ही हदीस के अंदर, अल्लाह बेहतर जानने वाला है। अब यहाँ पर एक बात कहकर बात में ख़त्म कर दूँ, हाबील जिसका मर्डर हुआ, जो बड़ा अच्छा इंसान था, उसकी जगह पर उसके बाद अल्लाह ताला ने एक औलाद दी दादा आदम अलैहिस्सलाम को, उनका नाम है शीथ अलैहिस्सलाम, शीन या था, शीथ अलैहिस्सलाम, और आदम अलैहिस्सलाम के बाद जो नबी हुए हैं वो शीस अलैहिस्सलाम, बहुत कम लोग नाम भी सुनते हैं इनका, शीथ अलैहिस्सलाम, ये बड़े अच्छे थे, बड़े नेक थे। आदम अलैहिस्सलाम के बाद दावत तबलीग का काम, लोगों को अच्छाई की तरफ रागी करने की बातें वो लोगों में यही करते थे। अच्छा, काबिल का क्या हुआ, काबिल अपने ख़ानदान के साथ, है ना, क्योंकि औलाद बहुत बड़ी हो जाती थी ना, जल्दी जल्दी बच्चों की विलादत होती थी, और एज भी 600 साल, 700 साल, 800 साल, 900 साल, 1000 साल, तो काफ़ी ज़रूरत होती थी। तो अपने पूरे ख़ानदान के साथ काबिल नीचे शिफ्ट हो गया, ये लोग पहाड़ पर रहते थे, शीस अलैहिस्सलाम और दूसरे अच्छे लोग, नेक लोग एक पहाड़ पर रहते थे, और नीचे जो है एक अलग इलाके में काबिल और उसके लोग रहते थे। मतलब अब दुनिया के अंदर दो किस्म के लोग हो गए, ये बात याद रखो, इंशाल्लाह अगली किस्त में काम में आएगा। दुनिया के अंदर अब दो किस्म के हो गए, अभी एक ही किस्म के थे आदम अलैहिस्सलाम और उनके ज़ुर्रियत, अभी क्या हुआ, ज़ुर्रियत तो अभी भी है उस दौर में भी, लेकिन अब दो किस्म के लोग हो गए, एक अच्छे लोग और एक बुरे लोग, एक वो लोग जो हाबील के रास्ते पर थे और एक वो लोग जो काबिल के रास्ते पर थे, दो किस्म के लोग। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इन तमाम बातों का समझने वाला बनाए, और जो नसीहतों के लिए ये वाक़यात कुरान के अंदर जिक्र किए गए हैं, अल्लाह ताला वो नसीहतें हमें अखज करने वाला बना दे, बारी ताला तौफीक दे कि ज़िंदगी के अंदर ज़िंदा रहते हुए हम आखिरत की भरपूर तैयारी करें। बेशक दुनिया है, ज़रूरत दुनिया है, ज़िंदगी है, ज़रूरत ज़िंदगी है, बेशक उसको भी हलाल तरीके से पूरी करें, लेकिन उसके साथ साथ हम आखिरत की भरपूर तैयारी करें, जो ज़िंदगी का मकसद है, जो मकसद ज़िंदगी है, और जहाँ से हमारे दादा आदम अली सलातो सलाम निकाले गए थे, अल्लाह ताला हमें फिर वो जगह इनायत फरमा दे, वो ऐसे आमाल हमें करने वाला बना दे हम मर्दों ख़वातीन को, कि वो जगह हमें फिर से वापस मिल जाए, हम जन्नत के वारिसों में से हो जाएं। अल्लाह ताला यहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं, मर्द ख़वातीन तमाम को अल्लाह ताला बख्श दे, रहम फरमा दे, ऐ मेरे रब हम तेरे मानने वाले हैं, तुझे सजदा करने वाले हैं, सिर्फ तुझे पुकारने वाले हैं, बारी ताला हमारी गलतियों को माफ़ फरमा दे।
बारी ताला इस मजलिस को रचाने के लिए, बसाने के लिए जिन लोगों ने मेहनतें की, कोशिशें की, अपना माल सर्फ किया, अपना वक्त लगाया, अल्लाह ताला उनकी हर जायज़ ख्वाहिशात को पूरी फरमा दे। बारी ताला उनकी ज़िंदगियों के अंदर सुकून इनायत फरमा दे। उन्हें और ज़्यादा दीन के रास्ते में काम करने वाला बना दे। बारी ताला हमें जमात और जमीयत से जोड़ करके रखे। हमारे दिलों के अंदर नफ़रत, कुदूरत, हसद जो शैतान की वजह से आते हैं, बारी ताला इन तमाम शैतानी रास्तों को, शैतानी चीज़ों को हमसे दूर फरमा दे। आमीन। बारी ताला हमें तौफीक दे कि जो चीज़ें हम तुझसे मांगते हैं हमारे हक़ में अगर वो बेहतर हैं वो चीज़ें हमें इनायत फरमा दे। कुछ चीज़ें हैं जो हमारे हक़ में बेहतर नहीं होती, हमको पता नहीं होता, फिर भी हम मांगते रहते हैं। ऐ अल्लाह ताला ऐसी चीज़ों से हमें दूरी अता फरमा। जो चीज़ें हमारे लिए बेहतर हैं नहीं मांग पाते हैं, भूल जाते हैं, मांगना चाहिए नहीं मांग पाते हैं, ऐ अल्लाह ताला वो चीज़ें अपनी रहमत से इनायत फरमा दे। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।